हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके एक बार फिर से इस यूट्यूब चैनल एम आर सुरेश फार्मेसी में। आज और एक नया वीडियो लेके आपके सामने हाजिर प्रस्तुत हूँ। ठीक है ना? अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि आपको ऐसे ही वीडियो मिलती रहे। ठीक है, तो सबसे पहले इस प्रोडक्ट का हम परिचय करवा लेते हैं। ठीक है, ये प्रोडक्ट खांसी, बलगम, कफ इसके लिए यूज में लिया जाता है और जिसका नाम है जेडेक्स, वोकार्ड कंपनी का आता है और यह आपको लगभग 100 रुपये के अंदर आपको कहीं भी मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगा। छोटे या बड़े मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से अवेलेबल मिलेगा। फिर बात करते हैं इसके कंटेंट के बारे में। ठीक है, तब तक के लिए इंट्रो देख लो। Keep you in my heart, and my heart is where you are. I still on you coming back. I remember when we were staring photo. कंटेंट इसमें दो आते हैं, एक तो आता है डेक्सोमेथार्पेन, फिर आता है क्लोरोफेनेरमाइन। ठीक है, जो कि क्रमशः mg जो कि डेक्सोमेथार्पेन जो कि 10 मिलीग्राम आता है और क्लोरोफेनेरमाइन जो कि 2 मिलीग्राम में आता है। ठीक है, इन कंटेनरों की वजह से सिरप बन के तैयार होता है। ठीक है, फिर बात करते हैं इसके यूजेज या बेनिफिट्स के बारे में। तो ज़्यादातर डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं कि सूखी खांसी अगर होती है उस समय इसको प्रिस्क्राइब करते हैं। अगर दमा में कफ जम गया हो या बलगम जैसा छाती में जम गया हो, मतलब आप बोल सकते हो कि मोस्ट ऑफली ये सूखी खांसी के लिए काम में लिया जाता है। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं इसके साइड पे इसके नुकसान के बारे में। तो उससे पहले अगर आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि आपको ऐसे ही वीडियो मिलती रहे, मैं मोटिवेट हो सकूँ, मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियो लाता रहूँ। ठीक है ना? और मैं बोलना चाहता हूँ कि अगर आप ऐसे ही बिना डॉक्टर को पूछे ये मेडिसिन लेते हो तो आपके लिए बहुत नुकसानदेह हो सकता है। डॉक्टर की सलाह में ले मेडिसिन तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, आपको कोई नुकसान नहीं होगा। और डोजेज इसको खाना खाने के बाद एक ढक्कन 10-10 ml 2 टाइम होता है। इसके ऊपर पानी मत पीना, ठंडी चीज़ों से परहेज रखना, आइसक्रीम का परहेज रखना। ठीक है ना, ये मेरी खास तौर से बातों का ध्यान रखना। थैंक यू वेरी मच, ऐसे वीडियो को देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत। और मेरी आशा है कि आप लाइक ज़रूर करेंगे और मैं आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता रहूँगा। ठीक है, टाटा बाय बाय।